ये कुत्ता मजे से चिकन खा रहा था, तभी देखा कि एक हाथ उसका खाना चूरा रहा है। हाथ के हाथ में चिकन मिल जाता है, फिर कुत्ता इसको और खाना देने लगता है। उसके बाद कुत्ता एक पटाखा जलाता है और उसके हाथ में पकड़ा देता है। तू तो गया बेटे। फिर साला ये तो बतख निकला। कुत्ता बतख को घसीटते हुए जंगल ले आता है। नहीं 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 नहीं। बतख को कुल्हाड़ी पकड़ा के बोलता, चलो लकड़ी काटो और मेरे नुकसान का भरपाई करो। लेकिन हरामी बतख कुल्हाड़ी तोड़ देता है और कुत्ते को पकड़ा के जाने लगता है। ठीक है भाई, मैं चलता हूँ। लेकिन कुत्ता अपना 2.5 किलो के हाथ से फट से कुल्हाड़ी को ठीक कर देता है। आज मैं मर गया भैया। फिर बतख कुछ इस तरह पेड़ काटता है। कौन था यू? साले कुत्ते। सॉरी सॉरी।